हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग के लिए लेके आए हैं स्टारलाइट ऑन व्हील गेम। तो देखना होगा कि यहाँ पे आप लोग को कितना पसंद आता है। अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को। और यहाँ पे देखते हैं हम लोग खेल के। यहाँ पे गेम शुरू हो चुका है और ये मूव कर रही है और राइट साइड में जाना है। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग। यहाँ पे स्लो स्पीड ब्रेकर पे आ गए हैं, फिर से स्लो स्पीड ब्रेकर पे आ गए हैं। तो यहाँ पे सीधे जाना है और उन 3 कॉम्पिटिटर हैं हम लोग का। तो तीनों कॉम्पिटिटर से आगे चलना है। देखते हैं क्या होता है। लेट्स वॉच दिस गेम, enjoy this game and more like this video. Okay, let's friends. Okay, do you let's play this game, racing game, racing car here. Hello, so watch this game. हाय दोस्तों, ब्रेकर पे आ जाता है तो फिर यहाँ पे टर्न लेने में दिक्कत हो जाती है। देखते हैं कितनी देर में कौन आगे निकल पाता है। लगता है हम सबसे पीछे रह जाएंगे, मुझे वही लग रहा है। देखिए इस जो लिविंग थिंग चल रहे हैं उनको हमें डिस्ट्रॉय नहीं करना है, उनको धक्का नहीं मारना है। बट हमसे ये हो पा रहा है तो हम बहुत बैडली गेम को खेल पा रहे हैं। तो अभी भी एक लिविंग थिंग को यहाँ पे लग गया है। अब गेम पूरा होने वाला है, थोड़ा टाइम बचा हुआ है। तो ऊपर आप देख सकते हैं। तो ये जो है ये स्पीड ब्रेकर है। तो स्पीड का बूस्ट करके ये आपको देता है गाड़ी को ऊपर ले जाके। तो ये आपको जंपिंग प्रोवाइड करता है। देखते हैं यहाँ पे एस वाला फर्स्ट आया है, मैथ्स वाला सेकेंड आया है और फ्लेयर्स जो मेरा नाम है तो वो हम थर्ड आए हैं। देखते हैं अगले गेम में हम अपने नेम को जो है वो रीनेम करके अपना नेम रख लेंगे अननोन। तो देखते हैं इसमें भी खेलेंगे। हम तीसरे लेवल पे आ गए हैं। वी हैव कंप्लीट द मिशन, लेट्स चेक इट आउट लिखा हुआ है। यहाँ पे कलेक्ट करना है तो कलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे 300 मिल गए हैं गोल्डन। तो यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट नेम करेक्टर यूज़र नेम इम्पोर्टी। तो मेरा नाम खाली हुआ है तो यहाँ पे हम नाम कुछ भी भर देंगे। तो यहाँ पे अननोन हम लिख रहे हैं, AKNOUN होता है अननोन। तो हम वही लिखेंगे। तो स्पेलिंग थोड़ा सा मोबाइल का कीबोर्ड छोटा है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो इस वजह से मेरा थंब बड़ा है तो इस वजह से मुझे अननोन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। हम लोग नाम इजेक्ट कर देंगे और यही नाम हम लोग का है, नाइस मीट यू अननोन। तो यहाँ पे 3 नंबर का अब हम लोग प्ले करेंगे गेम को। गेम प्ले होने के बाद ये प्ले होने जा रहा है स्टारलाइट ऑन व्हील। तो हम लोग के पास एक ही रेसिंग बाइक है तो हम इसी को लेकर प्ले करेंगे। देखते हैं कि रेसिंग बाइक अनलॉक हो पाता है या नहीं। यहाँ पे गेम स्टार्ट होने वाला है। तो हम लोग रेडी सेट गो एंड गो। सो इस बार देखते हैं हम लोग अच्छे खेलने की कोशिश करेंगे, परफॉर्मेंस बेटर देने की कोशिश करेंगे अगली बार से। तो देखते हैं इस बार परफॉर्मेंस मेरा इस बार बॉक्स में टकराया है और मुझे बहुत सारे खजाना मिल गए। यहाँ पे की था पीछे बट छूट गया, कोई नहीं, मिस हो गया हमसे। ये वाली मिल जाए तो फिर और भी बेटर होगा बट नहीं मिल पाया अनफॉर्चुनेटली। तो फिर देखते हैं हम लोग इस बार अगले बार से बेटर परफॉर्म कर रही है अभी तक। देखते हैं आगे क्या होता है। लेट्स प्ले अगेन। तो यहाँ पे ये भी बॉक्स छूट गए हमसे, मिस। गाड़ी कंट्रोल करने के तो यहाँ पे फिर से एक की भी मुझे मिला है। तो यहाँ पे एक की मिल गया है, देखते हैं। तो यहाँ पे फिर से एक स्पीड ब्रेकर में जाके फंस जा रहा है जहाँ पे जैमर लगा हुआ है। रोड के साइड ग्रिप में जैमर है। यहाँ पे फिनिश हो गया और फिनिश होने के साथ देखते हैं कौन एक नंबर पे अननोन आया है, यानी मैं हूँ। तो यहाँ पे लेट्स प्ले द गेम। सरप्राइजिंग ये मोमेंट कमाल का था क्योंकि इस बार हमने थोड़ा सा अगले बार से अच्छा परफॉर्म किया था। तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे चैम्प्स मिला है पोको
पोको चैम्प्स 2 स्टार। और यहाँ पे 4 नंबर का जो है हम लोग का कंप्लीट हो गया है। 3 नंबर और 4 नंबर हम लोग अनलॉक कर चुके हैं। यहाँ पे देखने को मिलेगा स्टारलाइट स्टेज 4। तो स्टेज 4 में तो स्टोरी मोड फिर से हम लोग रेस चालू करेंगे। तो रेस चालू करने के लिए एडवेंचर फिर से तैयार है। कस्टम रेस यहाँ पे अननोन आ गया है, मैथ्स आ गया है, क्रेजी बेबी आ गया है, सोल आ गया है। तो यहाँ पे 5 कंपटीटर हैं, देखते हैं किसका बेटर रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे नाइट मोड है, तो यहाँ पे बल्ब भी लगी हुई है, देखते हैं किसका। लेट्स प्ले अगेन। सो कैन सी दिस मैच। ओके, डू दिस प्ले इन अगेन। सो राइट टर्न, लेफ्ट टर्न, दैट्स द player better in next time. So let's see why can better perform too. Hello guys, this match in performing better from the after game. So can see this match. Okay. Then the boost mode is on. So preferably या बहुत सारे ये इस बार बॉक्सेस भी मिल गए, बहुत सारे 2 बॉक्स मिले हैं, बहुत सारे कॉइन्स भी मिले हैं। तो यहाँ पे फिनिश कर दिया। तो सबसे बेटर इस बार की गेम थी हम लोगों को। मैंने 3 बार प्ले किया और 3 बार में सबसे बेटर गेम प्ले इस बार निकल कर के आई है। और इस बार हम फर्स्ट रैंक पे भी है, तो है ना खुशी की बात। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड चैनल को बहुत सारे कमेंट कीजिएगा और बहुत सारा प्यार दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।